क्या आपको लगता है कि उंगलियों के जोड़ चटकाना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है? तो एक बार फिर सोचिए। बहुत से लोग मानते हैं कि इससे गठिया या अन्य जोड़ संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन यह सिर्फ एक मिथक है। जब आप उंगलियों के जोड़ चटकाते हैं, तो आप अपनी हड्डियों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे होते और न ही इससे कोई दीर्घकालिक या अल्पकालिक समस्या होती है। असल में यह गैस के बुलबुले होते हैं जो जोड़ों के अंदर मौजूद होते हैं। ये बुलबुले प्राकृतिक रूप से सिनोवियल फ्लूइड में बनते हैं। जब ये बुलबुले फटते हैं, तो हमें आवाज सुनाई देती है। यह सिर्फ गैस का निकलना है, जो पूरी तरह से हानिरहित और संतोषजनक होता है। तो बेझिझक अपने उंगलियों के जोड़ चटकाते रहिए। क्या आपको भी यह आदत है? कमेंट में बताएं। अगर यह वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक करें और ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।